संगीता, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। संगीता, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। संगीता, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, कृपया अपना फ़ोन उठाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है दिल और मैं लिख रहा हूँ संगीता नाम की रिंगटोन। संगीता, आपको रिंगटोन कैसा लगा होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ताकि मुझे भी मालूम हो सके कि आपको रिंगटोन अच्छा लगा है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल F9 रिंगटोन को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब भी कर